हेलो एवरीवन। आज हम लोग पढ़ेंगे रेलवे इंजीनियरिंग में स्टेशंस के बारे में। स्टेशंस या कहें तो रेलवे स्टेशन क्या होता है। तो रेलवे स्टेशन एक ऐसा प्लेस है, एक ऐसी फैसिलिटी है रेलवेज की जिसमें ट्रेन्स रेगुलरली स्टॉप होती है किसी एक लोकेशन पे, एक प्लेस पे पैसेंजर्स को लोड या अनलोड करने के लिए या फिर फ्लाइट को लोड या अनलोड करने के लिए। तो वैसी जगह को हम लोग कहते हैं स्टेशन। स्टेशन का मतलब ही होता है रुकने की जगह। अब रेलवे स्टेशन का पर्पस क्या होता है, वो क्यों प्रोवाइड किया जाता है। तो जैसा कि हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं कि पैसेंजर्स और गुड्स को एक्सचेंज करने के अलावा रेलवे स्टेशन का और भी पर्पस होता है। जैसे कि रेलवे के मूवमेंट्स को, ट्रेन के मूवमेंट्स को कंट्रोल करने के लिए, फास्ट मूविंग ट्रेन को स्लो मूविंग ट्रेन से ओवरटेक करने के लिए, ऑपोजिट डायरेक्शन से कोई ट्रेन आ रही हो तो उसको स्पेस देने के लिए ताकि वो क्रॉस कर जाए, तो कह सकते हैं कि क्रॉसिंग के लिए, डीजल, कोल या वाटर, जो भी चीज़ें जो लोकोमोटिव्स में लगती है, जो इंजन्स में लगती हैं, वो प्रोवाइड करने के लिए, स्टाफ को बोर्ड या डीबोर्ड करने के लिए, इंजन्स के रिपेयर करने के लिए, उनका डायरेक्शन चेंज करने के लिए, इन सब चीज़ों के लिए रेलवे स्टेशन को यूज़ किया जाता है। अब हम बात करेंगे साइट सिलेक्शन फॉर रेलवे स्टेशन। रेलवे स्टेशन के लिए साइट सेलेक्ट करते समय किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। पहला कि जो साइट है वो फेयरली लेवल ग्राउंड पे हो, बहुत ज़्यादा उसमें ग्रेडियंट्स ना हो, एलिवेशंस ना हो, उनकी गुड ड्रेनेज फैसिलिटीज़ हो ताकि वाटर लॉगिंग ना हो वहाँ पे। रेलवे स्टेशन के जो लोकेशन है वहाँ पे पोर्टेबल वाटर की फैसिलिटीज़ सफिशिएंटली अवेलेबल हो, ये किसी बड़े टाउन या बड़े विलेज के आसपास वाले एरिया हो, फ्यूचर डेवलपमेंट के लिए वहाँ पे सफिशिएंट स्पेसेस अवेलेबल हो, और रेलवे स्टेशन का जो एरिया है वो किसी कर्व पे नहीं आता हो, वो कर्व के या तो स्टार्ट पे आता हो या एंड पे आता हो। ऐसे लोकेशन पे हो जो सिविल या मिलिट्री पर्पस के भी काम आ सके, और साइट ऐसे जगह पे भी हो जहाँ से आपको मैक्सिमम ग्रेडियंट अचीव करना आसान हो। अगर आप किसी हिल्स के जस्ट पहले वाले स्टेशन एरिया के पास आप स्टेशन चुन रहे हैं, या यूं कहें तो अगर आप हिल्स के बॉटम पे अगर आप कोई स्टेशन के लिए एरिया चुन रहे हैं, तो वो ऐसे जगह पे हो जहां से आप उस हिल्स पे इजीली अपने ग्रेडियंट्स को, मैक्सिमम ग्रेडियंट्स को आप कवर कर सके। तो ये सब वो पॉइंट्स है जो ध्यान रखने चाहिए रेलवे स्टेशन के लोकेशन चुनते समय। अब रेलवे स्टेशन कितने तरह के होते हैं, तो अगर हम ब्रॉडली क्लासिफाई करें तो रेलवे स्टेशन 3 टाइप के होते हैं ऑन द बेसिस ऑफ दियर लोकेशन। अपने लोकेशन और अपने सेटअप के कारण वो 3 टाइप से डिसाइड किए जाते हैं: वे साइड स्टेशन, जंक्शन स्टेशन एंड टर्मिनल स्टेशन। अब अगर हम एक एक करके सबको डिस्कस करें तो सबसे पहले वे साइड स्टेशंस। वे साइड स्टेशंस वो स्टेशंस होते हैं जो आप नाम से समझ पा रहे होंगे, वे साइड मतलब रेलवे के ट्रेन के जाने के डायरेक्शन में अगर एक टेम्पोररी बेसिस पे जो स्टेशंस, जो हॉल्ट्स प्रोवाइड किए जाते हैं वो कहलाते हैं वे साइड स्टेशंस। अब वे साइड स्टेशंस कितने टाइप के होते हैं, तो ये 3 टाइप के होते हैं। पहला हॉल्ट स्टेशंस, दूसरा फ्लैग स्टेशंस और तीसरा क्रॉसिंग स्टेशंस। हॉल्ट स्टेशन वो छोटे स्टेशन होते हैं जो यूजुअली अनस्टाफ होते हैं, उनमें या तो बहुत कम फैसिलिटी होती है या फिर कोई फैसिलिटी ही नहीं होती है। यहाँ ट्रेन सिर्फ ऑन रिक्वेस्ट रुकती है, जब कोई किसी पैसेंजर को बोर्ड या डीबोर्ड करना हो तो फिर यहाँ ट्रेन रुकती है, वरना ट्रेन नहीं रुकती है। जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे, ये एक हॉल्ट स्टेशन का डायग्राम है। इस स्टेशन का अगर आप प्लेटफॉर्म को देखेंगे तो ये 250 मीटर लॉन्ग है, जिसमें आपको दोनों एंड पे नेम बोर्ड है और कोई फैसिलिटीज नहीं है। ना वॉशरूम की फैसिलिटीज है, ना स्टेशन की बिल्डिंग है, ना टिकट काउंटर है। सिर्फ एक रेलवे लाइन है जो रनिंग रेलवे लाइन होती है, जिसपे मेन लाइन पे ट्रेन चलती है और उसके अलॉन्ग साइड में बस एक प्लेटफॉर्म बनाया हुआ है। तो ऐसा स्टेशन कहलाता है हॉल्ट स्टेशन। दूसरा है फ्लैग स्टेशन। फ्लैग स्टेशन भी बेसिकली एक हॉल्ट स्टेशन ही होते हैं, बट उसमें हॉल्ट स्टेशन के कंपैरेटिवली थोड़ी फैसिलिटीज होती है और स्टेशन बिल्डिंग्स होती हैं। ट्रेन की रुकने या नहीं रुकने की फैसिलिटीज वो सेम हॉल्ट स्टेशन जैसी ही होती है। ऑन रिक्वेस्ट या ऑन पर्पस ट्रेन रुकती है, अदरवाइज वो रेगुलर बेसिस पे ट्रेन वहां नहीं रुकती है।
आप जैसे कि लेआउट में देख पा रहे होंगे कि एक फ्लैग स्टेशन है, इसमें आपको स्टेशन बिल्डिंग और एक लैट्रिन ब्लॉक बना हुआ है। ये दोनों आपको हॉल स्टेशन के कंपैरेटिवली एक्स्ट्राज फैसिलिटी है जो इन स्टेशंस पे मिल जाती है। क्रॉसिंग स्टेशंस, क्रॉसिंग स्टेशंस बेसिकली वो स्टेशंस है जहां पे एटलीस्ट एक लूप लाइन प्रोवाइडेड होता है, ताकि अगर कोई ऑपोजिट डायरेक्शन से या सेम डायरेक्शन से फास्ट मूविंग ट्रेन आ रही हो तो हम लोग उसको क्रॉसिंग दे सकते हो। तो मतलब है कि जो ट्रेन आगे चल रही हो जिससे पीछे चलने वाली ट्रेन को क्रॉसिंग चाहिए, तो वो ट्रेन साइड वाले लूप लाइन पे रुकेगी और मेन लाइन से पीछे से फास्ट मूविंग ट्रेन वो क्रॉस कर जाएगी। या फिर ऑपोजिट डायरेक्शन से अगर किसी ट्रेन को स्पेस देना है तो हमारी जो सामने जो ट्रेन हमें रोकनी है और सामने से स्पेस देना है, तो वो रोकने वाली ट्रेन को हम लूप लाइन में रोकेंगे और सामने डायरेक्शन से जो ट्रेन आ रही होगी वो क्रॉस कर जाएगी। तो ऐसी जगह जहां ये सारी चीजें होती हो, लूप लाइन हो, ये क्रॉसिंग होती हो, तो ये जगह कहलाती है क्रॉसिंग स्टेशन। जैसा कि आप लेआउट में देख पा रहे होंगे, यहाँ आपको पास प्लेटफॉर्म है और आइलैंड प्लेटफॉर्म है। आइलैंड प्लेटफॉर्म इसलिए है कि अगर ऑपोजिट डायरेक्शन से जो ट्रेन आती है अगर उसे भी स्टॉप होना हुआ तो वो उनके लिए एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइडेड रहता है, और जिस डायरेक्शन से आप चल रहे थे उस डायरेक्शन की जो ट्रेन रुकती है उनके लिए एक प्लेटफॉर्म होता है। तो इसके अलावा इसमें सिर्फ सैंड हम्प होते हैं जो आपको इमरजेंसी में ट्रेन को रोकने के काम आते हैं। इसके अलावा इस स्टेशन पे और कुछ नहीं होता है, हॉल्ट और फ्लैग स्टेशन से ज्यादा। नेक्स्ट है जंक्शन स्टेशन। वे साइड स्टेशन के ये 3 स्टेशन थे, फ्लैग स्टेशन, हॉल्ट स्टेशन और क्रॉसिंग स्टेशन। अब आएगा जंक्शन स्टेशन। जंक्शन स्टेशन वो स्टेशंस होते हैं, वो लोकेशंस होते हैं जहां 3 डायरेक्शन या 4 डायरेक्शन से ट्रेन आकर के मिल रही हो, तो उस जगह पे जो स्टेशन बने होते हैं वो कहलाते हैं जंक्शन स्टेशन। यूजुअली जो वे साइड स्टेशन होते हैं वो 2 डायरेक्शन को जोड़ते हैं, एक जिस डायरेक्शन से आप आ रहे हैं और दूसरा जिस डायरेक्शन में आप जाते हैं। जंक्शन स्टेशन जो होते हैं वो या तो 3 डायरेक्शन या 3 से ज्यादा डायरेक्शन वाले जगह पे होती है, जहां से 3 से 4 डायरेक्शन से ट्रैक्स आ रही हो। अब अरेंजमेंट्स की जंक्शन स्टेशन पे क्या क्या फैसिलिटीज अवेलेबल होती है, तो वहां ट्रैफिक को इंटरचेंज करने की फैसिलिटी होती है मेन लाइन और ब्रांच लाइन में। कंपार्टमेंट्स को क्लीन या रिपेयर करने की फैसिलिटी होती है। इंजन के शेड्स होते हैं, टर्न टेबल्स होते हैं। जैसा कि आप लेआउट में देख पा रहे होंगे कि एक प्लेटफॉर्म और स्टेशन बिल्डिंग के अलावा इसमें लूप लाइन, मेन लाइन, आइलैंड प्लेटफॉर्म, गुड्स के शेड, ब्रांच लाइन, टर्न टेबल, ये सारी फैसिलिटीज अवेलेबल होती है। अब हम लोग बात करेंगे कि टर्न टेबल क्या होता है। तो टर्न टेबल जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे, ये एक रेलवे ट्रैक्स का एक ऐसा अरेंजमेंट होता है कि जब आपकी ट्रेन किसी स्टेशन पे पहुंचती है, जंक्शन स्टेशन पे, और वहां से उसको वापस उसी डायरेक्शन में वापस जाना होता है, तो इंजन को रोटेट करने के लिए या तो इंजन को बहुत लंबा ट्रेवल करके फिर अपना डायरेक्शन चेंज करना पड़ेगा, तो या नहीं तो ये नहीं करके हम लोग इस टर्न टेबल पे इंजन को लाते हैं और फिर टर्न टेबल 180 डिग्री रोटेट हो जाता है, तो इंजन का डायरेक्शन भी 180 डिग्री रोटेट हो जाता है, और फिर उसके बाद इंजन अपने डायरेक्शन में वापस चल के फिर ट्रेन के नेक्स्ट वाले पोर्शन में जाकर के कनेक्ट हो जाती है। तो इससे इंजन का जो ओरिएंटेशन होता है वो रिवर्स नहीं करना पड़ता है। तो ये काम होता है टर्न टेबल का। तो ये होते हैं आपको जंक्शन स्टेशंस पे। उसके बाद आते हैं टर्मिनल स्टेशंस। टर्मिनल स्टेशन वो स्टेशंस होते हैं जहां पे रेलवे लाइन किसी भी डायरेक्शन से आ रही हो, जितनी भी डायरेक्शन से आ रही हो, वो आकर के रेलवे स्टेशन पे टर्मिनेट हो जाती हैं। जैसा कि आप लेआउट में देख पा रहे होंगे इमेज में, इसमें ट्रैक 1, 2, 3, 4 ये जिधर से भी आ रही हैं, ये सारी के सारे आकर के प्लेटफॉर्म पे एंड हो जा रही हैं। तो ऐसे स्टेशंस कहलाते हैं टर्मिनल स्टेशन। तो यहाँ फैसिलिटीज क्या क्या होती हैं, तो यहाँ फैसिलिटीज होती हैं जैसे इंजन की वाटरिंग, कोलिंग, क्लीनिंग, सर्विसिंग, इन चीज़ों की। टर्न टेबल प्रोवाइडेड होते हैं ताकि इंजन की डायरेक्शन चेंज हो सके। गुड्स ट्रैफिक के लिए मतलब ये फैसिलिटीज अच्छी होती हैं, जैसे यहाँ मार्शलिंग यार्ड होती है, इंजन शेड्स होती है, साइडिंग्स होती है। इसमें इसके अलावा टिकट ऑफिस होते हैं, रेस्टोरेंट्स वगैरह होते हैं, जो पब्लिक की फैसिलिटीज होती है वो सारे इसमें अवेलेबल होते हैं। अब अगर हम स्टेशन को उनके ऑपरेशन के बेसिस पे क्लासिफाई करें, अभी तक जो हमने किया था वो उनके लोकेशन के बेसिस पे क्लासिफाई किया था। अब अगर हम स्टेशन को उनके ऑपरेशन के बेसिस पे क्लासिफाई करें तो बेसिकली ये 3 टाइप के होते हैं। पहला ब्लॉक स्टेशन, दूसरा नॉन ब्लॉक स्टेशन,
और तीसरा स्पेशल क्लास स्टेशन। अब इनको अगर और डिटेल में क्लासिफाई करें तो ब्लॉक स्टेशन होते हैं क्लास ए, क्लास बी और क्लास सी टाइप के। नॉन ब्लॉक स्टेशन होते हैं क्लास डी और फ्लैग स्टेशंस। और स्पेशल क्लास स्टेशंस, हर वो स्टेशंस जो ब्लॉक और नॉन ब्लॉक स्टेशंस के अंदर नहीं आते हैं वो होते हैं स्पेशल क्लास स्टेशंस। ये जनरली बहुत कम होते हैं। अब हम बात करेंगे यार्ड्स के बारे में। यार्ड्स बेसिकली होता क्या है, तो यार्ड एक पूरे एरिया को कहते हैं जहां आपको रेलवे ट्रैक्स के नेटवर्क हो, प्लेटफॉर्म्स हो, शेड्स हो, ताकि इंजन या बोगीज के स्टोरिंग, मेंटेनिंग ये सब काम हो सके। इवन उसमें रोड्स भी अवेलेबल हो। तो जो बड़े बड़े स्टेशन जिसमें पार्किंग फैसिलिटीज होती है व्हीकल्स के लिए, प्लेटफॉर्म्स होती हैं, वो उस कंप्लीट एरिया को कहते हैं यार्ड। तो बेसिकली यार्ड कितने टाइप के होते हैं, तो यार्ड 4 टाइप के होते हैं। पहला पैसेंजर यार्ड, दूसरा गुड्स यार्ड, मार्शलिंग यार्ड एंड लोकोमोटिव यार्ड। अब हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे कि ये सारे यार्ड्स क्या होते हैं। पैसेंजर यार्ड वो यार्ड होते हैं, या यूं कहें तो पैसेंजर यार्ड एक तरह से रेलवे स्टेशन को कहते हैं। रेलवे स्टेशन में वो सारी फैसिलिटीज होती हैं जैसे बुकिंग ऑफिस, लगेज बुकिंग, क्लॉक रूम जहां पैसेंजर्स अपने सामान रख सकते हैं, इंक्वायरी ऑफिस होती है, सिग्नल्स होते हैं, शंटिंग की फैसिलिटी होती है, प्लेटफॉर्म्स होते हैं। तो एक रेलवे स्टेशन में ये सारी कंप्लीट चीजें होती है। तो एक पैसेंजर यार्ड रेलवे स्टेशन को ही बेसिकली कहते हैं। यहाँ पैसेंजर्स को हम लोग लोड या अनलोड करते हैं। दूसरा गुड्स यार्ड्स। गुड्स यार्ड्स वो यार्ड्स होते हैं जहां पे वेरियस लोकेशन से आए हुए गुड्स को लोड या अनलोड किया जाता है। तो एक रेलवे स्टेशन पे एक गुड्स यार्ड के सेपरेट प्लेटफॉर्म होते हैं, तो उसमें आपको लोडिंग अनलोडिंग की फैसिलिटीज अवेलेबल होती है। वो कैरिंग जो व्हीकल्स होते हैं उन व्हीकल्स के वेइंग की फैसिलिटी होती है। तो वेइंग मशीन्स लगे होते हैं जो उन पैसेंजर के लोडेड और अनलोडेड वेट्स निकाल सके। स्टोरेज रूम होते हैं, ऑफिस होता है जहां ये सारी एंट्रीज वगैरह मेंटेन की जाती हैं, रजिस्टर वगैरह। तो ये सारे होते हैं गुड्स यार्ड्स में। मार्शलिंग यार्ड, मार्शलिंग यार्ड बेसिकली एक तरह का गुड्स यार्ड ही है, बट वहां लोडिंग और अनलोडिंग नहीं होती है। मार्शलिंग यार्ड यूं कहें तो एक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है गुड्स यार्ड का। अलग अलग जगह पे अगर 3-4 अलग अलग जगहों से अगर गुड्स पहुंचती हैं, अगर फ्राइट व्हीकल्स में या फिर कहें तो गुड्स व्हीकल में, तो उन्हें लोकेशन पे भेजने के हिसाब से उनका डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है, उनकी सॉर्टिंग की जाती है, किसको पहले भेजना है, किसको बाद भेजना है, किसको किस डायरेक्शन वाले ट्रैक पे भेजना है, ये सारे का डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है मार्शलिंग यार्ड पे। वहां शेड्स नहीं होते हैं सामान के लोडिंग अनलोडिंग के लिए, रोड्स नहीं होते हैं व्हीकल को ट्रेवल करने के लिए, वहां सिर्फ रेलवे ट्रैक्स अवेलेबल होते हैं। तो मार्शलिंग यार्ड कितने तरह के होते हैं, तो मार्शलिंग यार्ड 3 तरह के होते हैं, फ्लैट मार्शलिंग यार्ड, ग्रेविटी एंड हम्प मार्शलिंग यार्ड। अब फ्लैट मार्शलिंग यार्ड क्या होता है, तो फ्लैट मार्शलिंग यार्ड वो यार्ड होते हैं, वो मार्शलिंग यार्ड्स होते हैं जहां आपको वो जो गुड्स ट्रेन की जो मूवमेंट होती है, जो वैगन्स की मूवमेंट होती है, वो आपको लोकोमोटिव पे डिपेंड करती है, मतलब इंजन पे डिपेंड करती है। अगर इंजन नहीं होगा तो हम नाम से ही समझ सकते हैं कि ये फ्लैट यार्ड है। तो यहाँ ट्रेन की मूवमेंट किसी और तरीके से नहीं हो सकती है, तो हमें इंजन पे या लोकोमोटिव पे यूं कहें तो डिपेंड करना पड़ता है। तो ये कहलाता है फ्लैट यार्ड। फ्लैट यार्ड प्रोवाइड कहाँ करते हैं, फ्लैट यार्ड वहाँ प्रोवाइड करते हैं जहाँ हमें स्पेस बहुत कम हो, जहाँ हम ग्रेविटी से उसकी मूवमेंट नहीं कर सकें, या हम प्रोवाइड करके उसकी मूवमेंट नहीं कर सकते हैं, तो हम लोग वहाँ फ्लैट यार्ड यूज़ करते हैं। इसके ड्रॉबैक क्या होते हैं, ड्रॉबैक ये है कि यहाँ हर मूवमेंट के लिए आपको एक लोकोमोटिव लगेगा, तो वेस्ट ऑफ एनर्जी, वेस्ट ऑफ टाइम, वेस्ट ऑफ पावर, ये सारी चीज़ें होती हैं। अब ग्रेविटी यार्ड्स, ग्रेविटी मार्शलिंग यार्ड क्या होते हैं, ग्रेविटी यार्ड्स वो यार्ड होते हैं जहां आपके लैंड में, आपके टोपोग्राफी में एक सुटेबल ग्रेडियंट पहले से ही प्रोवाइडेड रहता है। तो उस ग्रेडियंट को ग्रेविटी की तरह इस्तेमाल करते हुए वहां ट्रेन्स की, गुड्स ट्रेन्स की मूवमेंट की जाती है। तो वैसे वो यार्ड्स कहलाते हैं ग्रेविटी यार्ड्स। तो ये एक आइडियल टाइप का मार्शलिंग यार्ड होता है, बट क्योंकि हर जगह टोपोग्राफी में इस तरह के ग्रेडियंट्स अवेलेबल नहीं हो सकते हैं, इसलिए ग्रेविटी यार्ड्स बहुत ज़्यादा अवेलेबल नहीं होते हैं। तो ग्रेविटी यार्ड्स के कम अवेलेबल होने के प्रॉब्लम को ओवरकम किया गया हम्प यार्ड्स से। हम्प यार्ड्स क्या होते हैं कि यार्ड्स में, एक फ्लैट यार्ड्स में आपको हम्प्स प्रोवाइड किए जाते हैं। हम्प्स एक ना टेम्पोरी या यूं कहें तो मैन मेड हिल्स होते हैं। तो इंजन की मदद से गुड्स ट्रेन जो
मार्शलिंग यार्ड में आते हैं उन्हें उस हम्प तक ले जाया जाता है, उस ऊंचाई तक ले जाया जाता है, और फिर वहां अगर एक गुड्स ट्रेन में एक वैगन है या फिर मल्टीपल वैगन्स है तो सारे वैगन्स को अलग अलग कर दिया जाता है, और फिर वहां उनके जो भी सॉर्टिंग हो वो करके उसको फिर एक एक करके ग्रेविटी से, जो हम्प यार्ड में जो जिस आप हिल्स पे चढ़े थे उस तरह उसको वहां से ग्रेविटी की मदद से साइडिंग्स में लगा दिया जाता है सारे कोचेस को। तो ये एक तरह से ग्रेविटी यार्ड्स का ही मॉडिफाइड वर्जन है। ग्रेविटी यार्ड्स क्योंकि अवेलेबल नहीं हो पा रहा था तो हम्प यार्ड को मैन मेड तरीके से एक तरह से ग्रेविटी यार्ड्स ही बनाया गया। अब हम बात करेंगे लोकोमोटिव यार्ड्स के बारे में। लोकोमोटिव यार्ड्स क्या होते हैं? वो यार्ड्स, वो प्लेस जहां नंबर ऑफ ट्रैक्स अवेलेबल हो, जहां पे आपको इंजन को वाटरिंग करने के लिए, ऑयलिंग करने के लिए, उनकी मेंटेनेंस के लिए, उनकी रिपेयर के लिए, एक तरह से कहें तो ये सारे सिस्टम्स आपको जहाँ पे अवेलेबल होते हैं जिस रेलवे ट्रैक सिस्टम्स पे, वो एरिया कहलाता है लोकोमोटिव यार्ड। यहाँ आपको वाटरिंग के लिए ओवरहेड टैंक होने ज़रूरी हैं इंजन के लिए, फिर आपको सफिशिएंट स्पेस होना चाहिए फ्यूचर एक्सपेंशन के लिए, रिपेयर करने के लिए वो पिट्स वगैरह अवेलेबल होने चाहिए कि अगर इंजन के बॉटम पोर्शन में अगर कुछ रिपेयरमेंट करना है तो उसके लिए पिट्स होने चाहिए। तो ये सारी चीज़ें अवेलेबल होती हैं आपको लोकोमोटिव यार्ड पे। अब हम बात करेंगे उन फैक्टर्स के बारे में जो मार्शलिंग यार्ड के इफेक्टिव फंक्शनिंग को इफेक्ट करते हैं। जैसे शंटिंग ऑपरेशन जो है वो रेगुलर ट्रेन्स के जो ऑपरेशन है उनको डिस्टर्ब नहीं करने चाहिए। शंटिंग ऑपरेशंस जो हैं वो पैरेलल होने चाहिए रनिंग ट्रेन्स के, ताकि रनिंग ट्रेन्स अपने रास्ते चलते रहें और शंटिंग ऑपरेशंस आप साइड में ये सारे ऑपरेशंस कर सकते हैं। अब शंटिंग यार्ड्स मतलब मार्शलिंग यार्ड्स के अंदर आपको जितने भी वैगन्स के मूवमेंट है वो सिर्फ वन डायरेक्शन में होने चाहिए। मतलब एक इनपुट डायरेक्शन होगा तो एक आउटपुट डायरेक्शन होगा। वहाँ रिपेयर फैसिलिटीज़ होने चाहिए। वो आपको सारे मार्शलिंग यार्ड्स जो हैं ये आपको इम्पोर्टेंट रेलवे स्टेशन से कनेक्टेड होने चाहिए, और गुड्स यार्ड जो है वो मार्शलिंग यार्ड के नज़दीक होने चाहिए, क्योंकि अगर उस लोकेशन पे जहाँ मार्शलिंग यार्ड अवेलेबल है अगर वहाँ के लिए भी अगर कुछ गुड्स लोडिंग या अनलोडिंग होनी है तो वो आपको ईजिली गुड्स यार्ड तक पहुँच सके, उसके लिए गुड्स यार्ड का भी नज़दीक होना ज़रूरी है। तो ये सारे वो फैक्टर्स थे जो मार्शलिंग यार्ड्स के इफेक्टिव फंक्शनिंग को अफेक्ट करते हैं। अब हम बात करेंगे मार्शलिंग यार्ड के लेआउट के बारे में। मार्शलिंग यार्ड में बेसिकली 3 टाइप के साइडिंग्स होते हैं। पहला रिसेप्शन साइडिंग, दूसरा शॉर्टिंग साइडिंग और तीसरा डिपार्चर साइडिंग। अब आइए एक एक करके जानते हैं कि ये तीनों चीज़ क्या होती है। बेसिकली साइडिंग जो वर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं, साइडिंग एक रेलवे ट्रैक के लिए इस्तेमाल होता है मार्शलिंग यार्ड में। तो मार्शलिंग यार्ड को क्या किया गया है कि सबसे पहले मार्शलिंग यार्ड में एक रिसेप्शन साइडिंग बनाया गया है। जब आप मेन लाइन से गुड्स ट्रेन डाइवर्ज हो करके जब वो मार्शलिंग यार्ड के अंदर आती हैं तो सबसे पहले उनको एक एरिया में वेट कराया जाता है कि उनका टर्न आने से पहले, क्योंकि कुछ शंटिंग ऑपरेशन चल रहे होंगे, कुछ रेलवे कुछ गुड्स सॉर्टिंग हो रही होंगी, तो वो स्पेस खाली नहीं होंगे या वहाँ पे पीपल अवेलेबल नहीं होंगे, तो उसके लिए पहले गुड्स ट्रेन को वेट करना पड़ता होगा। तो उसके लिए आपको पैरेलल रेलवे ट्रैक्स बनाए जाते हैं जो इक्वल लेंथ के होते हैं। वो आपको मेन लाइन से जस्ट थोड़ी दूर पे होते हैं जहां से मार्शलिंग यार्ड में एंट्री होती है, तो वो कहलाते हैं रिसेप्शन साइडिंग। दूसरा शॉर्टिंग साइडिंग। शॉर्टिंग साइडिंग वो जगह है जहां मार्शलिंग यार्ड का सारा मेन काम होता है, यहाँ पे उसकी शॉर्टिंग होती है, कौन ट्रेन किस तरफ जाएगी, कौन ट्रेन में कौन से कोचेस कितने जगह से आए हैं, कौन कोचेस किस में ऐड करने हैं, कितने कोचेस खाली हुए हैं, उन सारे खाली कोचेस को कंबाइन करके एक गुड्स ट्रेन बनाना और फिर उसको कहीं लोडिंग के लिए भेजना, ये सारे जो ऑफिशियल वर्क है ये सारे आपको शॉर्टिंग साइडिंग में होते हैं। तो शॉर्टिंग साइडिंग्स बेसिकली एक फैन या बैलून शेप के होते हैं कि जहां आपको मेन लाइन से पैरेलल आपको अलग अलग साइडिंग्स बनाए जाते हैं, तो वो कहलाते हैं आपको शॉर्टिंग साइडिंग्स। ये रिसेप्शन साइडिंग्स के बाद होते हैं। और इसके बाद आते हैं आपको डिपार्चर साइडिंग। डिपार्चर साइडिंग का काम वही रिसेप्शन साइडिंग वाला ही है, बस इसमें क्या है कि जो ट्रेन शॉर्टिंग होने के बाद आपको डिपार्चर साइडिंग में अपने अपने लोकेशन वाले ट्रैक्स पे वेट करती हैं कि जब उनको परमिशन मिलेगा मेन लाइन में कनेक्ट होने का तो वो मेन लाइन में कनेक्ट होकर के अपने डेस्टिनेशन की ओर चले जाएंगे। तो ये है मार्शलिंग यार्ड का लेआउट। अब हम बात करेंगे लूप्स एंड साइडिंग्स के बारे में। तो लूप्स क्या होते हैं?
जब एक मेन लाइन से हम एक ब्रांच लाइन निकालते हैं और वो ब्रांच लाइन वापस जाकर के उस मेन लाइन में ही मीट कर जाता है तो वो कहलाता है लूप। लूप का मतलब ही होता है कंटिन्यूअस कनेक्शन। और अगर वो ब्रांच लाइन जो मेन लाइन से निकलता है वो आगे जाकर के किसी पॉइंट पे एंड हो जाता है, वो वापस मेन लाइन में नहीं मिलता है, तो वो कहला जाता है साइडिंग। तो लूप्स बेसिकली 3 टाइप्स के होते हैं, एक स्प्लिट टर्नआउट, 2 ट्रेलिंग टर्नआउट और तीसरा स्ट्रेट एंड लूप। तो स्प्लिट टर्नआउट क्या होते हैं? स्प्लिट टर्नआउट जैसा आप नाम से समझ पा रहे होंगे कि एक मेन लाइन जो किसी डायरेक्शन से आ रहा हो उसको 2 ब्रांच लाइन में अलग अलग कर दिया जाता है और फिर वो आगे जाकर के वो दोनों ब्रांच लाइन एक वापस एक पॉइंट पे मिल करके वो मेन लाइन बना देते हैं, तो वो कहलाता है स्प्लिट टर्नआउट। तो इसमें जो मेन लाइन से जो ट्रेन आ रही थी जिस स्पीड में, उसको अपनी स्पीड रिड्यूस करनी पड़ेगी क्योंकि वहां से जो 2 ब्रांच ट्रैक्स बने हैं वो दोनों ही एक तरह से मेन ट्रैक का काम करेंगे। तो उसको अपनी स्पीड रिड्यूस करके एक बार पहले उस ब्रांच ट्रैक में जाना पड़ेगा और फिर वापस उससे निकल करके फिर मेन ट्रैक में आना पड़ेगा, तब उसको अपना वापस मैक्सिमम स्पीड अचीव करना पड़ेगा। तो ये होता है स्प्लिट टर्नआउट। दूसरा ट्रेलिंग टर्नआउट, जैसे कि नाम से समझेंगे, ट्रेलिंग टर्नआउट का मतलब है कि टर्नआउट एक टर्निंग पॉइंट आने से पहले कुछ डिस्टेंस ट्रेलिंग डिस्टेंस पहले हम मेन लाइन से एक ब्रांच लाइन निकालेंगे। वो ब्रांच लाइन ही आगे जा करके एक मेन लाइन में कन्वर्ट हो जाएगा, जैसा आप इमेज में देख पा रहे होंगे। और जो मेन लाइन जिससे वो ब्रांच लाइन निकला था वो आगे जा करके एक टर्नआउट पे उस ब्रांच लाइन में मिल जाएगा और उस ब्रांच लाइन को ही मेन लाइन बना देगा। तो ये ट्रेलिंग टर्नआउट स्प्लिट टर्नआउट के मुकाबले थोड़ा सा लेस ऑब्जेक्शनेबल है या कहें तो ज्यादा प्रिफर्ड है, क्योंकि इसमें ट्रेन की स्पीड सिर्फ एक बार रिड्यूस करनी पड़ती है स्प्लिट टर्नआउट के मुकाबले। स्प्लिट टर्नआउट में 2 बार स्पीड रिड्यूस करनी पड़ती है, ट्रेलिंग टर्नआउट में सिर्फ एक बार, जब वो टर्नआउट पे पहुंचती है मेन लाइन के तो वहां उसको स्पीड रिड्यूस करनी पड़ती है। अब इन दोनों से भी लेस ऑब्जेक्शनेबल या यूं कहें तो ज्यादा प्रिफर्ड है स्ट्रेट एंड लूप। स्ट्रेट एंड लूप वो आइडियल कंडीशन है जहां आपको एक मेन लाइंस रहती है और उसके पैरेलल्स में दोनों डायरेक्शंस में आपको ब्रांच लाइंस बना दी जाती है। वो ब्रांच लाइंस वापस आकर के आपको उसी मेन लाइंस में मीट कर जाती है, तो ये कहलाता है स्ट्रेट एंड लूप। इसमें मेन लाइंस की ट्रेन को अपने स्पीड रिड्यूस करने की जरूरत नहीं पड़ती है अगर उसे उस स्टेशन पे नहीं रुकना है। तो अब हम बात करेंगे साइडिंग्स के बारे में। साइडिंग्स जैसा कि हमने पहले ही डिस्कस कर रखा है कि साइडिंग्स वो ट्रैक्स होती हैं जो मेन लाइन से या ब्रांच लाइन से निकलती तो हो बट उसमें वापस जुड़ती ना हो, मतलब वो किसी बफर स्टॉप से या डेड एंड पे जा करके बंद हो जाती हो, तो वो कहलाती है साइडिंग्स। तो साइडिंग का बेसिक फंक्शन जो है वो है टेम्पोररी स्टोरेज ऑफ वैगन्स। जो पैसेंजर कोचेज या गुड्स के वैगन्स आते हैं उनके टेम्पोररी स्टोरेज के लिए है। साइडिंग्स 4 टाइप के होते हैं। फर्स्ट ट्रैप साइडिंग, सेकंड शंटिंग नेक, थर्ड कैच साइडिंग जो स्लिप साइडिंग के साथ होता है, मतलब कैच एंड स्लिप साइडिंग, और फोर्थ है प्राइवेट एंड असिस्टेड साइडिंग। अब हम लोग बात करेंगे एक एक करके कि ये क्या होते हैं। ट्रैप साइडिंग, किसी भी रेलवे स्टेशन पे जहां गुड्स प्लेटफॉर्म अवेलेबल हो, गुड्स प्लेटफॉर्म बेसिकली हॉल्ट स्टेशन पे नहीं होते हैं, ये फ्लैग स्टेशंस या उसके ऊपर वाले स्टेशन पे अवेलेबल होते हैं। तो गुड्स प्लेटफॉर्म पे जो ट्रैक्स मेन लाइन या ब्रांच लाइन से निकल करके जाती हो गुड्स के स्टॉपेज के लिए या गुड्स के साइडिंग्स के लिए, तो वो कहलाती हैं ट्रैप साइडिंग्स। नेक्स्ट है शंटिंग नेक्स। जो ट्रैप साइडिंग्स हैं, अगर उस ट्रैप साइडिंग्स में इतने लेंथ या इतने स्पेस अवेलेबल हैं कि ट्रेन की शंटिंग का काम, गुड्स ट्रेन की शंटिंग का काम वहां पे हो सकता हो और उससे मेन लाइन के मूवमेंट को कोई इफेक्ट नहीं पड़ता हो, तो वो कहलाता है शंटिंग नेक। अब शंटिंग क्या होता है? शंटिंग बेसिकली एक प्रोसेस होता है कि रोलिंग स्टॉक, मतलब जो ट्रेन की बोगीज होती है, जो गुड्स ट्रेन की या पैसेंजर ट्रेन की जो बोगीज होती है, उसमें अगर आपको किसी एग्जाम्पल के लिए गुड्स ट्रेन में अगर आपको 4 एम्प्टी कोचेस मिले हैं, 4 एम्प्टी आपको गुड्स केबिन है,
अब आपको बाकी सारे गुड्स ट्रेन में से जो कोचेस हैं, अगर 20 कोचेस हैं तो बाकी जो 16 कोचेस जो भरे हुए हैं, आपको अगर वो अभी खाली नहीं करने हैं और वो 4 कोचेस जो हैं वो आप किसी और गुड्स ट्रेन में ऐड करके उस गुड्स ट्रेन के यूज में उसको ला सकते हैं। तो वो प्रोसेस जो दूसरे स्टेशन से एक गुड्स ट्रेन आएगी, आपके उस 4 कोचेस को वो सेपरेट करेगी और वो अपने में ऐड करके चली जाएगी। तो ये जो प्रोसेस होता है ये कहलाता है शंटिंग। तो गुड्स साइडिंग्स में अगर इतने स्पेस अवेलेबल हो कि ये शंटिंग वर्क हो सकता है तो फिर वो कहलाएगा ट्रैप साइडिंग, नहीं कहला करके फिर वो कहलाएगा शंटिंग नेक्स्ट। अब कैच साइडिंग क्या होता है ये समझने के लिए हम लोग इस इमेज पे ध्यान देंगे। इस इमेज में आप देख पा रहे होंगे कि एक्सट्रीम लेफ्ट में एक ए पॉइंट है, उसके बाद जहां पे स्लिप साइडिंग मेन लाइन से जुड़ता है वहां एक पी पॉइंट लिखा हुआ है, और फिर कैच साइडिंग जहां मेन लाइन से जुड़ता है वहां भी पी पॉइंट लिखा हुआ है। अब ये इमेज क्या है पहले ये समझते हैं। ए पॉइंट जो है वो हमारा एक स्टेशन है, जिस स्टेशन से एक ट्रेन खुलेगी और मेन लाइन पे पी के तरफ आगे बढ़ेगी। ये राइट साइड में पी पॉइंट से जो ग्रेडियंट तक का जो डिस्टेंस है ये वो पोर्शन है जहां पे ट्रेन किसी स्टीप ग्रेडियंट पे चढ़ेगी। फॉर एग्जांपल हम किसी हिल्स पे अगर ट्रेन को चढ़ाने जा रहे हैं तो वो ए से स्टार्ट होगी। ए आपका हिल के बॉटम पे रेलवे स्टेशन है, वहां से ट्रेन खुलेगी और वो फिर ग्रेजुअली धीरे धीरे स्लोप अचीव करते हुए स्टीप ग्रेडियंट पे चढ़ना शुरू करेगी। लेकिन अगर स्टीप ग्रेडियंट पे चढ़ते हुए अगर उस ट्रेन का इंजन फेल हो गया या फिर उसमें कुछ प्रॉब्लम आ गई जिस वजह से ट्रेन आधी चढ़ाई कर चुकी है और चढ़ाई नहीं कर पाएगी, तो उस केस में कभी कभी फेलियर ऑफ ब्रेक्स की वजह से ट्रेन अपने हैवी वेट के कारण रिवर्स आना शुरू कर देती है। तो जब ट्रेन रिवर्स आने लगेगी, अगर हम उसमें कुछ और सिस्टम प्रोवाइड नहीं करेंगे, कोई और ट्रैक्स प्रोवाइड नहीं करेंगे, तो वो ट्रेन अपने मेन लाइन पे ही वापस रिवर्स आने लगेगी और वो ए स्टेशन पे अगर पीछे से कोई दूसरी ट्रेन आ करके रुकी होगी तो वो उसमें जाकर के क्रैश कर जाएगी। तो इसको अवॉइड करने के लिए जहां से स्टीपर ग्रेडियंट शुरू होता है, जो बीच में जो पी पॉइंट आपने देख रहे होंगे जहां पे कर्सर है, वो पी पॉइंट स्टीप ग्रेडियंट पे नहीं होता है, पी पॉइंट के बाद से स्टीप ग्रेडियंट शुरू होता है। तो पी पॉइंट्स पे हम एक ट्रैक ले करते हैं, जो ट्रैक अपने आप में एक ग्रेडियंट की तरह ले होता है डाउन ग्रेडियंट से अप ग्रेडियंट पे, जो कहलाता है कैच साइडिंग। जो कैच साइडिंग का जो डेड एंड है वो हायर ग्रेडियंट पे होता है और जिस पी पॉइंट पे जहां से कैच साइडिंग शुरू होता है वो उस ट्रैक के ग्रेडियंट पे होता है, ट्रैक के लेवल पे होता है। तो जब हमारा ट्रेन इस तरह से रिवर्स आने लगता है तो फिर हम लोग क्या करते हैं, पी पॉइंट है, यहाँ पे हम लोग पॉइंटमैन को कहते हैं कि पॉइंट पे उसका कनेक्शन जो मेन लाइन का वो कैच साइडिंग में कर दिया जाए। तो इससे क्या होता है कि ट्रेन जब रिवर्स आ रही होती है तो वो पी पॉइंट तक मेन लाइन में रिवर्स आती है और फिर वो कैच साइडिंग की ओर मुड़ जाती है। फिर जब वो कैच साइडिंग में पूरी तरह से चली जाती है, कैच साइडिंग का जो लेंथ होता है वो किसी भी मैक्सिमम ट्रेन के लेंथ से ज्यादा होता है। तो जब वो ट्रेन पूरी तरह से कैच साइडिंग में चली जाती है तो फिर हम लोग पी पॉइंट पे जो स्विच होता है उसको वापस डिस्कनेक्ट कर देते हैं, ताकि वो ट्रेन फिर जब कैच साइडिंग के हायर ग्रेडियंट पे जाए तो फिर वहां से वापस रिवर्स होकर के फिर मेन लाइन पे ना आ जाए। अब अगर ये पी पॉइंट पे पॉसिबल नहीं हो पाया, ये ट्रेन को मेन लाइन से कैच साइडिंग में ले जाने का प्रोसीजर अगर फॉलो नहीं हो पाया, तो वर्स्ट केस के लिए हम लोग रेलवे स्टेशन और इस पी पॉइंट के बीच में एक और पॉइंट पे हम लोग पॉइंट्स एंड क्रॉसिंग का सिस्टम रखते हैं, ताकि वर्स्ट केस में ट्रेन से कॉलिजन अवॉइड करने के लिए हम एक और ट्रैक ले करते हैं जो कहलाता है स्लिप साइडिंग। ये भी एक तरह से कैच साइडिंग ही होता है, बट इसका लेंथ कम होता है कैच साइडिंग के मुकाबले। ये सिर्फ इमरजेंसी मेजर्स के लिए होता है कि अगर कैच साइडिंग में ट्रेन नहीं जा सके तो हम उसको स्लिप साइडिंग की तरफ गाइड करके पीछे जो स्टेशन पे ट्रेन खड़ी है उससे उसका क्रैश को अवॉइड कर सकें। तो ये होता है कैच साइडिंग और स्लिप साइडिंग। नेक्स्ट हम बात करेंगे प्राइवेट एंड असिस्टेड साइडिंग्स के बारे में। जैसा कि आप नाम से समझ पा रहे होंगे, जब साइडिंग्स प्रोवाइड किया जाए प्राइवेट पार्टीज को ताकि वो अपने कमर्शियल गुड्स बिजनेस को कैरी कर सके, तो वो कहलाता है प्राइवेट साइडिंग्स।
इस साइडिंग्स के जो मेंटेनेंस के जो कॉस्ट होते हैं वो ओनर खुद मेंटेन करते हैं, इसलिए ये प्राइवेट साइडिंग कहलाता है। अगर उसका मेंटेनेंस ओनर खुद ना करके अगर रेलवे डिपार्टमेंट करे तो फिर वो साइडिंग कहलाएगा असिस्टेड साइडिंग। तो ये था रेलवे इंजीनियरिंग में स्टेशन एंड यार्ड्स के ऊपर पूरा लेक्चर। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे ब्रिज इंजीनियरिंग के बारे में। थैंक यू।